सो हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल आइडिया। तो आज मैं जिस टॉपिक पे वीडियो लेके आ गई हूँ वो आप थंबनेल देख के समझ ही गए होंगे। आप कैसे घर में बैठे इस सीपीयू को बना सकते हैं और इस सीपीयू को बनाने के लिए क्या क्या कंपोनेंट्स की ज़रूरत है और कौन कौन सा कंपोनेंट्स कहाँ पे लगेगा, स्टेप बाय स्टेप मैं बताने वाली हूँ इसी वीडियो पे। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, क्योंकि मैं इसी तरह रिलेटेड वीडियो इस टेक्निकल आइडिया चैनल में लाती रहती हूँ। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमको जो जो चीज़ चाहिए, एक 8 GB वाला रैम और एक 500 GB हार्ड डिस्क SSD और एक इंटेल मदरबोर्ड DDR4 का और एक फॉक्सिन कंपनी का CPU कैबिनेट और हमको चाहिए i3 प्रोसेसर और चाहिए एक SMP पावर सप्लाई। तो हम पहले बॉक्स को खोल लेते हैं, CPU कैबिनेट को। तो हम बॉक्स कैबिनेट तो खोल लिया है। उसके बाद हम मदरबोर्ड को निकालेंगे। तो आप देख सकते हैं मदरबोर्ड को। बहुत ही अच्छी क्वालिटी का मदरबोर्ड है, आप देख सकते हैं। मैं देख सकते हो गाइस, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का मदरबोर्ड है इंटेल कंपनी का। तो पहले हम इस मदरबोर्ड में एक पहले प्रोसेसर लगा लेंगे। तो हम प्रोसेसर बॉक्स को खोल लेते हैं। खोल लेने के बाद आप देख सकते हैं इसका पैकेट। तो बस देख सकते हैं, ये है जो प्रोसेसर के ऊपर बैठती है, जो हमको प्रोसेसर को हीट सिंक जो कूल करके रखती है। तो ये वाला फैन के साथ हीट सिंक है। तो पहले हम देख सकते हैं प्रोसेसर है। पहले हम प्रोसेसर को खोल के लगा लेंगे बोर्ड में। अब देख सकते हो कैसे लगाना है। पहले ये वाला इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद सही तरह से बिठाना है अंदर, देख के इस तरह बैठा लेना है और उस ढक्कन को लगा लेना है और इसको उठा लेना है। तो आप देख सकते हो कितना आसान तरीके से हम प्रोसेसर को लगा लिया। और इसके बाद हम इस हीट सिंक कूलर को उसके ऊपर लगाएंगे, जो हमको हमारा प्रोसेसर को ठंडा रखता है। इसको जो चारों नाट है उनको सही तरह से कस लेना है, आप देख सकते हो। और ये जो तीनों वायर है हमको इस वाले क्लिप पे लगा लेनी है इस तरह। इसके बाद हम रैम को लगाएंगे, जो हमारा 8 GB वाला रैम है। आप देख सकते हैं इस रैम को, बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है रैम, 8 GB रैम। तो हम इसको लगा लेंगे, देख सकते हैं आप। यहाँ पे हम रैम को बिठा लेंगे। खूब ही सावधानी से करना है, जोर लगा के नहीं। देख सकते हो। और इसके बाद हम हार्ड डिस्क को लगाएंगे, SSD हार्ड डिस्क।
ये है हमारा हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क को यहाँ पे लगाना है, आप देख सकते हो किधर लगाना है हार्ड डिस्क को। इस तरह हमारा हार्ड डिस्क बैठ जाएगा। इसके बाद हम लगाएंगे इसमें ग्राफिक्स। ग्राफिक्स का पैकेजिंग बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। और इस देख सकते हो इस हार्ड ग्राफिक्स को, बिल्कुल रोबोट की तरह लग रहा है। इसको रैम के पास वाला जगह पे इसको लगा देना है। आप देख सकते हो हमारा बोर्ड पूरा रेडी। इसके बाद हमको एक चाहिए एसएमपीएस पावर सप्लाई, जिसको हम इस सीपीयू कैबिनेट के अंदर हम इसको फिक्स करेंगे। आप देख सकते हो फॉक्सिन कंपनी का है। तो इसका जो वायर वगैरह देख सकते हो बहुत ही अच्छे क्वालिटी का है। तो इसको हम फटाफट से कैबिनेट के अंदर लगा लेते हैं। चलो तो इसके बाद हम इस मदरबोर्ड को कैबिनेट के अंदर सही तरह से बिठा देंगे। तो गाइस इसके बाद हम इसका जो पावर सप्लाई है और वायर वगैरह हम लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स ये जो तार वगैरह है इसके ऊपर जो सॉकेट रहता है उसके ऊपर लिखा रहता है कौन सा वायर कहाँ पे लगाना है। तो हमको देख देख के इसी जगह पे लगा लेना है। तो आप देख सकते हो रीसेट स्विच, HDD, LED, पावर स्विच, रीसेट स्विच, आप देख सकते हो उसके ऊपर कनेक्टर के ऊपर लिखा रहता है। तो हमको देखना है वहीं पे जो कहाँ पे लिखा है, तो उसी को हम वहीं पे लगा लेना है। तो हम एक एक करके लिखा रहेंगे। देख ले हो HDD LED, हार्ड डिस्क LED, तो इसको यहाँ लगाना है। उसके बाद है रीसेट स्विच। रीसेट स्विच को हम यहाँ पे लगा लेंगे इसके साइड में। ये है पावर स्विच। पावर स्विच को हम इसके साइड में लगा लेंगे। देख सकता हूँ मैं कहाँ पे लगा रहा हूँ। तो आप लोग भी उधर पे लगा लेना है उसको सही तरह से देख के। तो हमारा ये वाला वायर कंप्लीट, कितना आसान तरीके से।
और ये जो दो है हमको, एक है USB और एक है ऑडियो, तो हम इसको भी कनेक्ट कर लेते हैं। दोनों देख के सही तरह से लगा लेने हैं। इस बार हमको लगाना है ये SMP पावर सप्लाई से जो वायर निकली है, ये जो बड़ा वाला है इसको हम मदरबोर्ड में लगा देंगे। आप देख सकते हो कहाँ पे लगाना है, दिखा रहे हैं आपको। ये वाला जो सॉकेट है इसमें लगेगा, वो बड़ा वाला जो सॉकेट है इसमें वो लग जाएगा। देख तो लग जाएगा, देख रहे हो लग गया। और इसके बाद यहाँ पे एक कनेक्टर लगेगा। और गाइस, और जो वायर वगैरह निकली है वो हमारा कोई काम की नहीं है। वो जो पहला वाला हार्ड डिस्क आता था उसमें यही सब वायर वगैरह लगता था। अभी SSD हार्ड डिस्क में ये वाला नहीं लगता है। इसके बाद हम लास्ट में हम ग्राफिक्स को खोल दिए थे, तो उसके बाद लास्ट में हम ग्राफिक्स को बिठा देंगे और नट को कस देंगे अच्छी तरीके से। आप देख सकते हो कितने आसान तरीके से हम घर में बैठ के एक नया CPU बना सकते हैं। तो गाइस, आप लोगों ने देखा कि मैं स्टेप बाय स्टेप कैसे घर बैठ के एक नया CPU का इंस्टॉलेशन किया। और इस बारे में कुछ पूछना है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए। और वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताओ। और इसका जो सॉफ्टवेयर को अपडेट करना है कैसे, और हार्ड डिस्क को ओपन करना है कैसे, तो इसके बारे में मैं सेकंड पार्ट में एक वीडियो बना दूंगी। बहुत ही जल्दी मैं ला रही हूँ वीडियो को। और चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। आज की वीडियो यहाँ तक। नेक्स्ट अगला वीडियो पे मिलते हैं नया कुछ प्रोजेक्ट में। टाटा।